ये देखो, ये गर्ल ट्रक ड्राइवर आज बहुत तेज गुस्से में है। ऐसा इसलिए क्योंकि गर्ल्स ट्रक ड्राइवर के मालिक ने इसको पैसे नहीं दिए, जिसके कारण ये गर्ल्स ट्रक ड्राइवर आज ऐसे गुस्से में काम कर रही है और फटाक से ट्रक ऊपर करके उसका सारा माल को नीचे बिखर कर चल देती है, क्योंकि आज इसको जल्दी जल्दी काम निपटाकर अपने घर के लिए शॉपिंग करने मॉल जाना है। पिछले 2 महीने से इस गर्ल्स ट्रक ड्राइवर ने घर के लिए कुछ भी शॉपिंग नहीं करी है, इसलिए ये आज दोपहर के बाद छुट्टी करके अपनी शॉपिंग करने के लिए जा रही है। लेकिन पहले इसे मालिक से कुछ रुपए लेने पड़ेंगे, तभी अपनी शॉपिंग कर पाएगी। तो इतनी मेहनत करने वाली ये गर्ल्स ट्रक ड्राइवर तुम्हारे प्यारे हाथों से सिर्फ 1 लाइक सब्सक्राइब की गुजारिश